ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما اللهم ربنا زدنا علما اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه آمين يا رب العالمين أولئك الذين يدعون يبتغون إلى ربهم أولئك جهلون كون سے لوگ جن کو یہ پکارتے ہیں وہ کون کون ہیں لات منات عزا اور جو لوگ فرشتے اپنے اولیاء یعنی نیک لوگوں کو پکارتے ہیں اس وقت کے جو بھی صوفی یا آج کے دور کے جتنے بھی لوگ ہیں اس کے اندر آ جاتے ہیں تو جن جن کو وہ پکارتے ہیں الائی کا یہی لوگ یہی لوگوں کیا کہ نا ہائی لائٹ کرے کہ وہ کون کون سے لوگ ہیں پھر آیت کو سمجھنا بھی آسان ہو جائے گا تو یہ وہ لوگ ہیں یہ جو لوگ جن کا نام لے کر ان کو پکارتے ہیں الذین یدعون جنہیں پکارا جاتا ہے اب اللہ تعالیٰ ان کی حقیقت واضح کر رہے کہ یہ یبتغون خود تلاش کرتے ہیں کیا تلاش کرتے ہیں اپنے رب کی طرف الوسیلہ وسیلہ ذریعہ وسیلہ کا مطلب ہوتا ہے ذریعہ قرب کا ذریعہ ٹھیک ہے وسیلہ کیا ہے قرب کا ذریعہ تو یہ جو لوگ جن کو تم الہ مانتے ہو جن کو تم مشکل کشا سمجھتے ہو حاجت روا سمجھتے ہو اولاد دینے والا سمجھتے ہو رزق دینے والا سمجھتے ہو رزق کی بندش ان کے اوپر ان کے ساتھ جوڑ دیتے ہو یاد رکھو یہ خود بھی اپنے لیے کچھ نہیں کر پاتے بلکہ یہ تو اللہ کے قریب ہونے کے لیے خود کوئی نہ کوئی جد و جہد اور کوششیں کرتے ہیں تو جس کو خود قرب چاہیے آپ کو وہ اللہ کے قریب کیسے کر سکتا ہے جس کو خود اللہ کی رضا چاہیے وہ کیسے آپ کی سفارش کر کے آپ کو کہہ سکتا ہے کہ میں نے آپ کی طرف سے اللہ کو راضی کر لیا وہ تو اپنی طرف سے اللہ کو راضی کرنے کے لیے عمل کرتا ہے جدوجہد کرتا ہے کوشش ہی کرتا ہے یبتغون الی ربہم الوسیلۃ ایہم اقرب کون ان میں سے زیادہ قریب ہے وہ اللہ کے قریب ہونا چاہتا ہے اور سے زیادہ قریب اب دیکھیں آج بھی لوگ یہ کرتے ہیں کہ ہمیں وسیلہ اختیار کرتے ہیں لوگوں کا کہتے ہیں کہ ہم ان لوگوں کو نہیں پکارتے ہم پیر فقیر صوفی اولیاء اللہ کو نہیں پکارتے ہم تو ان کو وسیلہ بناتے ہیں اللہ تک پہنچنے کا اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ ان لوگوں کو تو خود وسیلے کی ضرورت ہے ان لوگوں کو تو خود ذریعے کی ضرورت ہے اللہ کا قرب حاصل کرنے کے لیے یہ آپ کا وسیلہ کیسے بن سکتے ہیں تھوڑا سا غور کریے یہ دلیل دی جاتی ہے جب لوگوں کو کہا جاتا ہے کہ وسیلہ نہیں بنائیں گے اللہ کو اللہ کہتے ہیں جس جو خود محتاج ہے جو خود پیدا کیا گیا ہے جو خود اللہ تعالیٰ تک پہنچنے کے لیے کوششیں کر رہا ہے وَيَا وَجُورَ رَحْمَتَهُ اور اس کی رحمت کی امید رکھتا ہے اس کی رحمت حاصل کرنے کے لیے اس کو راضی کرنے کی کوشش کرتا ہے وہ تمہاری یہ ساری چیزیں کیسے پوری کر سکتا ہے اب دیکھیے جنگ بدر میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ تعالیٰ سے کیسی دعا مانگی تھی یا حیو یا قیوم برحمتک نستغیث اللہ سے دعا کریں کہ اللہ میری مدد فرما تو اللہ کے رسول جب اپنی مدد خود نہیں کر سکتے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی مدد کے لیے اللہ کو پکارتے ہیں اور ہم کیسے کہہ سکتے ہیں کہ ہم ان کو وسیلہ بناتے ہوئے اللہ تعالیٰ تک پہنچ سکتے ہیں اللہ نے اپنے تک پہنچنے کے لیے ڈائریکٹ کنیکشن ہمیں دیا خود جڑو اتنی کلیئر آیت ہے یہ کس کے متعلق قرآن میں شرک سے متعلق
और देखिए वो यखाफून अज़ाबहु, अल्लाह कहते हैं यही पीर फकीर, यही अंबिया, यही फरिश्ते जिनको तुम अल्लाह के साथ शरीक ठहराते हो, जिनको तुम पुकारते हो, वो यखाफून अज़ाबहु, ये तो मेरे अजाब से डरते हैं। क्या करते हैं? अजाब से डरते हैं। अब वाज़े और हो जाती है आयत कि जो बंदा खुद अल्लाह से डरता है अल्लाह के अजाब से, और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बढ़कर कौन अल्लाह के अजाब से डरता था। आप इतनी दुआएं पढ़ते हैं ना, अल्लाह के रसूल सल्लम कितनी दुआएं किया करते थे, सारी दुआओं में देखें कि अल्लाह सुबहाना ताला से बख्शिश मांग रहे हैं, पनाह मांग रहे हैं अजाब से बचने के लिए। गौर किया करें जो नबी सल्लम दुआएं किया करते थे। तो जब अल्लाह से डरते हैं पाकीज़ा होने के बावजूद, उसकी रहमत चाहने के लिए अमल करते हैं, जैसे कि आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह अन्हा ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा, आप तो बख्शे बख्शाए हैं, आपके तो कोई भी ऐसे अमल नहीं जिसकी वजह से आपको अल्लाह की बारगाह में हिसाब हो, तो आप इतनी इबादत क्यों करते हैं। कहने लगे आयशा, क्या तू नहीं चाहती कि मैं अल्लाह का शुक्रगुजार बंदा बन। तो जब पता चल गया कि मेरी बख्शिश हो गई है, मेरे गुनाह नहीं है, फिर भी अल्लाह की इबादत कर रहे हैं, आप खुद सोचें कि हम बिना इबादत के किसी को वसीला बनाकर कैसे अल्लाह के सामने सुरखरू हो सकते हैं, कैसे हमें कामयाबियां मिल सकती हैं। उलाइकल लदीना यदउना यबतगूना इला रब्बिहिमुल वसीलत अय्युहुम अक़रबु वयरजून रहमतहु वयखाफून अज़ाबहु। तो इलाह तो अजाब से नहीं डरता, वो तो अजाब देता है। तो इलाह कौन है? अल्लाह, इसके अलावा कोई भी इलाह नहीं, कोई भी मबूद नहीं, कोई मुश्किल कुशा नहीं, क्योंकि वो सब अल्लाह के अजाब से डरने वाले। इन्ना अज़ाब रब्बिका कारा महबूरा, अल्लाह कहते हैं अल्लाह का अजाब है ही ऐसी चीज कि उससे डरना चाहिए, वो डरने की चीज है, मजाक बनाने की चीज नहीं है, सिर्फ तस्करे करने की चीज नहीं। अंबिया भी उससे डरते हैं, अल्लाह के नेक बंदे भी उससे डरते हैं, तो हम गुनहगार बंदे क्यों अल्लाह के अजाब को सुनना, उसका तस्करा करना और उससे पसंद नहीं करते और डरते भी नहीं। इसीलिए तो अल्लाह ताला कुरान में फरमाते हैं ना, फत्तकूनी, बस तुम मुझसे डरो, फरहबूनी। ये आयत हमें दरअसल इस चीज का दर्स देती है कि हमें अल्लाह से खौफ का रिश्ता भी बनाना है, और इस रिश्ते के तहत हमें अपने अकीदे को बेहतर करने की कोशिश करनी है। क्यों? क्योंकि यहाँ अज़ाब का जिक्र इसलिए है कि जिसके अंदर शिर्क होगा वो जन्नत में नहीं दाखिल हो सकता। बाकी कुछ लोग ऐसे गुनहगार होंगे, मुसलमान जो सबसे लूजर भी हैं लेकिन तौहीद परस्त हैं, कलिमा तैयबा उनके दिल में है, तो वो जहन्नम की आग से निकल जाएंगे अपने गुनाहों का कफारा अदा करके, गुनाहों की मैल कुचैल उतार के, अजाब सह के जन्नत में चले जाएंगे। लेकिन शिर्क वाला बंदा मुस्तकिल अजाब में रहेगा, चाहे वो कितना भी नमाजी परहेजगार क्यों ना हो, जब उसने अल्लाह के साथ शरीक बना लिया जन्नत में उसका दाखिला ममनू हो जाएगा। तो हमें अपना टेस्ट लेना चाहिए, सेल्फ असेसमेंट करते रहना चाहिए तन्हाई में कि हम अल्लाह के हाँ किसी को शरीक तो नहीं बना रहे इबादत में, सिफात में, अपने ईमान को चेक करते रहना चाहिए, अपने साथ रहने वालों को भी। मोहब्बत यही होती है, आप जिससे भी प्यार करते हैं, जिससे भी मोहब्बत करते हैं ना, तो उसको आग से बचाने की कोशिश करें। अपने अजीजों दुआ बहुत ज्यादा किया करें, जितने भी आपके करीबी लोग हैं उनके लिए अल्लाह इनको शिर्क से बचा, और एफर्ट भी कर रही है तो अल्लाह जरूर इंसान की कोशिशों में उम्मीद का पानी जरूर अदा करते हैं। फिर कहा वइन मिन क़रयतिन, और नहीं कोई बस्ती, इल्ला मगर
नहनु हम मुहलिकुहा हलाक करने वाले हैं हा उसे किसी बस्ती को। ये हाजर अलिफा कारियाती की तरफ लौट रही है, और कारियाती क्योंकि मोनस है ना इसलिए इसकी तरफ लौटने वाला जो प्रोनाउन है इसकी जगह पे यूज हुआ है वो क्या है मोनस। और मुजक्कर प्रोनाउन क्या होना था इसकी जगह पे अगर ये कोई कारियाती मुजक्कर होता तो मुहलिकु हा की जगह पे क्या आ जाता था? आप बताइए कौन सी जमीर यूज होनी थी? मुहलिकु हु शॉर्ट फॉर्म, ठीक है। हा जो है मोनस के लिए, हु मुजक्कर के लिए, तो कारियती मोनस है इसलिए हा आया। थोड़ी सी पहचान, कबला पहले यौम कियामती कियामत के लिए। अब कियामती मुजक्कर है या मोनस? क्योंकि हम अभी इंशाल्लाह ग्रामर की तरफ वापस लौट कर जा रहे हैं तो ग्रामर को लैंड करने के लिए थोड़ी सी जमीन नरम करनी पड़ेगी, उसकी जगह बनानी होगी, इसलिए थोड़ा थोड़ा हम देखते हैं साथ जाके जब ग्रामर आए तो उसको अच्छे तरीके से वेलकम किया जाए। कियामती मोनस क्यों है, आपको कैसे पता चला कि ये मोनस है? जी ये भी साथ बता रहे हैं, योमिल कियामत गोलता से तायता नीस, ये जो गोलता लास्ट पे होती है ना, जिनको नहीं आती ग्रामर उनके वो सीख लें आज एक पॉइंट, जिस बी इसम के आखिर में गोलता आती है, गोलता आती भी इसम के आखिर में, वो क्या होता है मोनस। अरबी में ये नहीं देखना कि अच्छा उर्दू में तो ये मुज़क्कर है, अरबी में मोनस के कुछ लामात है जिसकी वजह से कोई भी इसम मोनस होता है, उसमें से एक अलामत क्या है आखिर में गोलता ताए तानीस। यौम कियामती कियामत के दिन, औ या मुअद्दिबुहा अज़ाब देने वाले हैं उसे। अब हा किसके लिए आया, ये जो मुअद्दिबु की जगह साथ हा आया प्रोनाउन उसे किसे, कैसे पता चलेगा कि ये किसके लिए इस्तेमाल हुआ? ये हा से पता चला कि ये कारियती के लिए आया है, औ या मुअद्दिबुहा अज़ाब देने वाले हैं उसे, कियामत के लिए नहीं आया ये पीछे की बात ये भी हो रही है, या अजाब देने वाले हैं उसे। अब क़यामत को थोड़ी ना अजाब देने वाले, किसको देने वाले, कारियती बस्ती को, या हम उसे हलाक करने वाले हैं और या अजाब देने वाले। जी तायतान इस पर कोई भी हरकत आ सकती है, मोस्टली इसकी जो असल हालत होती है ना वो तनवीन पेश के साथ कारियतुन, असल में ये कारियतुन था तो मिन की वजह से, मिन हरफे जारा में से है, इंशाल्लाह जब आप सीखेंगे तो आपकी बात समझ आ जाएगी कि मिन जब भी किसी लफ्ज के शुरू में आता है उसकी असली हालत को चेंज करके उसको दो उसे जबर से या पेश से जेर दे देता है, हालतें रफी और नस्ब से जर्जरी में भेज देता है। तो मुअद्दिबुहा या अजाब देने वाले हैं उसे, अदाबन अदाब शदीदा सख्त। अच्छा आप थोड़ा सा ये बताएं अदाबन शदीदा इन दोनों का इराब एक जैसा क्यों है? कोई भी इंटेलिजेंट स्टूडेंट्स जो ये बताएगा इसका मतलब उसको कुछ ना कुछ याद है। अदाबन शदीदा दोनों की हरकत एक जैसी क्यों है? थोड़ा सा गौर करें तब तक मैं अगले अल्फाज पढ़ती हूँ। गाना है दालिकी फिल किताबी किताब में मस्तूरा लिखा हुआ, मुरक्कबे तौसीफी है माशाल्लाह बारकल्लाह फीकुम। अदाब शदीदा मुरक्कबे तौसीफी यानी अदाब की सिफत है शदीद, तो अरबी ग्रामर में हमने ये पॉइंट सीखा था कि मौसूफ और सिफत, मौसूफ होता है जिसकी तारीफ की जाए, मौसूफ और सिफत का इराब एक जैसा होता है, और अगर मौसूफ मुजक्कर है तो सिफत भी मुजक्कर आएगी, अगर मौसूफ हालत रफ़ी में है तो सिफत भी हालत रफ़ी में होगी, जरी में है तो जरी में, नस्बी में तो नस्बी में, अगर मौसूफ वाहद है तो सिफत भी वाहद होगी, ठीक है मुताबकत होती है, चारों सिफात एक जैसी, एराबी हालत भी और जिन्स के एतबार से भी और अदद के एतबार से भी जो है एक जैसे। और इसके अलावा एक और चीज आपने पढ़ी थी मुआरफा और नकिरा, कि अगर एक मुआरफा तो दूसरा भी मुआरफा होगा, अगर एक कॉमन नाउन है तो दूसरा भी कॉमन नाउन होगा,
तो अदाब हो शदीदा, इसलिए शदीदा अजाब बन के मुताबिक है, अजाब सख्त। इंशाल्लाह अगली बार जब कहीं आएगा तो आप खुद बताएंगे। चलिए इस आयत की तफसीर देखते हैं। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि कोई भी बस्ती ऐसी नहीं कि हम उसे क्यामत से पहले पहले या तो हलाक कर देंगे या उसे अजाब देंगे, सख्त तरीन अजाब देंगे। और ये किताब में लिख दिया गया मस्तूरा सतर से है। सतर किसे कहते हैं? लाइन को। तो जो भी चीज लिखी जाती है वो लाइन्स में लिखी जाती है, इसलिए लिखे हुए को मस्तूरा कहा जाता है। अब अल्लाह क्या इसकी जो तफसीर है ना मुफस्सरीन ने इस आयत की तफसीर दो तरह से की। एक ये तफसीर है कि अल्लाह ताला ने लोहे महफूज में शुरू से लिख दिया कि हर बस्ती जो जुल्म पे उतर आए, जो क्या करे, ज्यादती करे, जुल्म करे, अल्लाह ताला की हदूद को पामाल करे, क्यामत से पहले या तो हम उसे हलाक करेंगे, मसलन तबाह बर्बाद कर देंगे, कोई ना कोई बीमारी आ जाएगी, कोई ना कोई आफत आ जाएगी, हलाक हो जाएंगे, या फिर इन्हें हम सख्त अजाब देंगे। सख्त अजाब देने वाले इन्हें इससे मुराद दिया है कि वह बाहमी कत्ल व गारत के साथ, दुश्मन के हमले के साथ, जिस मुसीबत के साथ, और या फिर आखरत के दिन। एक तफसीर ये है। दूसरी तफसीर, इस तफसीर के मुताबिक हमें जो आयात मिलती हैं कुरान से, सूरह तलाक आयत 8 और 9 में अल्लाह सुब्हान तआला फरमाते हैं, وَكَأَيِّن مِّن قَرْيَةٍ عَتَتْ عَنْ أَمْرِ رَبِّهَا وَرُسُلِهِ فَحَاسَبْنَاهَا حِسَابًا شَدِيدًا وَعَذَّبْنَاهَا عَذَابًا نُكْرًا। अल्लाह सुब्हान तआला फरमाते हैं कि कितनी ही बस्तियां हैं जिन्होंने अपने रब और इसके हुक्म, इसके रसूलों के हुक्म से सरकशी की, فَحَاسَبْنَاهَا حِسَابًا شَدِيدًا तो हमने उनका मुहासबा किया, बहुत सख्त मुहासबा, وَعَذَّبْنَاهَا عَذَابًا نُكْرًا और इन्हें ऐसी सजा दी जो देखने सुनने में ना आई थी, فَذَاقَتْ وَبَالَ أَمْرِهَا وَكَانَ عَاقِبَةُ أَمْرِهَا خُسْرًا तो उन्होंने अपने काम का बबाल चुका और उनके काम का अंजाम क्या था, खसारा। ये कब होता है? जब लोग अल्लाह और उसके रसूल के खिलाफ जाते हैं, सरकशी करते हैं, फिर ऐसी सजाएं दी जाती हैं कि इंसान सुन भी नहीं सकता। आप देखते हैं आज के दौर में ऐसे ऐसे वाकयात हमें सुनने को मिल रहे हैं, ऐसी ऐसी बातें, ऐसे ऐसे किस्से सामने आते हैं कि जो कभी हमने सुने नहीं होते, कभी ऐसे हुआ नहीं होता। क्यों? जब इंसान अल्लाह और उसके रसूल की नाफरमानी करता है तो फिर अब इज्तमाही तौर पर तो ऐसा नहीं हो रहा, लेकिन इंफरादी तौर पर बहुत से मामलात में हम ऐसा देखते हैं। इसी तरह सूरह हूद के अंदर अल्लाह सुब्हान तआला फरमाते हैं, وَكَذَلِكَ أَخْذُ رَبِّكَ إِذَا أَخَذَ الْقُرَى, तो तेरे रब की पकड़ ऐसी ही होती है जब वो बस्तियों को सहार में पकड़ता है, وَهِيَ ظَالِمَةٌ, कि वो जालिम होती है वो बस्तियाँ, إِنَّ أَخْذَهُ أَلِيمٌ شَدِيدٌ, बिला शुबा उसकी पकड़ बड़ी दर्दनाक नहायत सख्त है। अब यहाँ पर भी देखें अलीमुन शदीद मसूफ सिफ्त है, तो दोनों पर दोनों का इरादा एक जैसा। तो अल्लाह की पकड़ बहुत सख्त होती है जुल्म के बाद, इसलिए जालिम को इस चीज का एहसास होना चाहिए कि जब अल्लाह की पकड़ आती है कोई भी बचा नहीं सकता। दूसरी जो तफसीर है, पहली तफसीर में तो ये आयत किसके लिए, कुफार के लिए, ये बस्तियां कौन सी हैं, काफिरों की, और इनको या तो हलाक कर दिया जाता है, मार दिया जाता है, कोई हवा आती है या इस तरह से, और या फिर तड़प तड़प के इनको मारा जाता है। दूसरी तफसीर ये है कि कहते हैं कि ये बस्तियां हर, इसमें मोमिन भी हैं काफिर भी हैं, ये सब की बस्तियां, अल्लाह ताला उन तमाम बस्तियों के बारे में फरमा रहे हैं कि हम क्यामत से पहले इसे या इसके रहने वालों को तभी मौत मार देंगे, तभी मौत के साथ वीरान कर देंगे इन बस्तियों को, या उसे कत्ल और मुख्तलिफ मसायब के साथ अजाब देने वाले हैं, और नेकों के लिए हलाकत है और बुरों के लिए अजाब है।
ठीक है, लेकिन पहली तफसीर जो है वो ज्यादा दुरुस्त मालूम होती है। क्यों? क्योंकि इससे मुराद क्या है, कुफार और जालिमों की बस्तियां। क्योंकि बहुत सी आयात इस बात की तायद करती हैं कि अल्लाह ताला किसी भी कौम को हलाक नहीं करते जब तक वो जुल्म नहीं करती। जैसा कि सूरह कसस के अंदर अल्लाह सुब्हान तआला फरमाते हैं, वमा कुन्ना मुहलिकी कुरा इल्ला व अहलुहा जालिमून। हम कभी बस्तियों को हलाक करने वाले नहीं, मगर इस सूरत में किसके रहने वाले? जालिम। तो ये तफसीर ज्यादा बेहतर मालूम होती है कि ये आयत कुफार के बारे में है, ना कि मोमिन और कुफार के बारे में। सिर्फ कुफार के बारे में, ये वो लोग हैं जो अल्लाह की हदूद को पमाल करते हैं, जुल्म करते हैं, फिर अल्लाह इन बस्तियों को हलाक कर देते हैं। इसी तरह एक और आयत में अल्लाह सुब्हान तआला फरमाते हैं, सूरत अनाम, अल्लाह कहते हैं कि ये बस्तियां इसलिए हलाक होती हैं, ज़ालिका अल्लम यकुन रब्बुका मुहलिकल कुरा बिज़ुल्मि व अहलुहा गाफिलून। इन बस्तियों को क्यों हलाक किया जाता है? क्योंकि इसके रहने वाले जब बेखबर हो जाते हैं तो फिर इनके साथ यही सलूक किया जाता है। सूरह हूद आयत 117 में अल्लाह सुब्हान तआला फरमाते हैं, वमा काना रब्बुका लियुहलिकल कुरा बिज़ुल्मि व अहलुहा मुस्लिहून। तेरा रब ऐसा ना था कि बस्तियों को जुल्म से हलाक कर दे। इस हाल में किसके रहने वाले? इस्लाह करने वाले हो। तो जहां पे इस्लाह खत्म हो जाती है, जहां पे एहतसाब खत्म हो जाता है, वहां फिर अल्लाह की तरफ से हलाकत लिख दी जाती है। तो आयत का खुलासा क्या है कि अल्लाह सुब्हान तआला कुफार की बस्तियों के बारे में फरमाते हैं कि जब इस्लाह का काम खत्म हो जाता है, जब लोग एहतसाब करना छोड़ देते हैं, एक दूसरे को समझाना छोड़ देते हैं, जुल्म करने लगते हैं, अल्लाह फिर ऐसी बस्तियों को हलाक कर देते हैं या फिर इनको शदीद अजाब में मुबतला करते हैं और ये सफा हस्ती से मिटा दी जाती है, इनका नामो निशान भी बाकी नहीं रहता। जो कुछ भी होता है सब कुछ खत्म हो जाता है, या इंफरादी अजाब से या फिर इज्तमाई अजाब से। तो अब इसका हल क्या है? ऐसे बंदों में से हम शामिल ना हो, क्या करें? इनफरादी इस्तगफार करें और इज्तमाई इस्लाह का काम कभी भी बंद ना हो। चाहे लोग आपकी बात पे अमल नहीं भी करते, आपने इस्लाह का काम करना नहीं छोड़ना। हिकमत अमली के साथ लोगों को सिखाते रहना, बताते रहना, जो बात आप तक पहुंची लोगों को समझाइए। ये लालच होना चाहिए कि अल्लाह हमने जहन्नम से लोगों को बचाना है, क्योंकि अगर सब लोग इस्लाह का काम करना छोड़ देंगे तो फिर बस्तियां हलाक हो जाएगी। अब मजीद अल्लाह सुब्हान तआला फरमाते हैं अगली आयत के अंदर, और ये जो अगली आयत है ये भी एक कुफार का क्वेश्चन था अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से। कहते थे कि अच्छा, पहले जो अंबिया पर मोजजात नाजिल हुए, हम पे भी आए, हम पे भी वो निशानी आए, तो हम फिर मानेंगे। कहते हैं वमा माना आना, और नहीं रोका हमें, वमा और नहीं माना आ, मना किया ना हमें, अन नुरसिला के हम भेजें बिल आयाती निशानियां, इल्ला मगर अन इस बात ने कि कल दबा जुटलाया बिहा इन्हें अल अव्वलून पहलों ने। अल्लाह कहते हैं कि ये लोग आपसे कहते हैं कि मोजज़ात क्यों नहीं आते, निशानियां क्यों नहीं आती। इन्हें कहिए कि हम निशानियां भेज सकते हैं, हमें तो किसी चीज ने नहीं रोका, हम तो कुन कहें तो कोई ना कोई निशानी आपको मोजज़ा दे दे, जैसे ये मोजज़ा तलब कर रहे हैं। लेकिन हमें पता है कि ये लोग पहलों की तरह जुटला दें। पहले लोगों ने भी तो ये किया, ऊंटनी को ऊंटनी की कूंचें काट दी, और मूसा अलैहिस्सलाम के बाद कितने मोजज़ात थे बनी इसराइल, उन मोजज़ात के होते हुए भी शिर्क में मुबतला हो गए। ईसा अलैहिस्सलाम के पास भी मोजज़ात थे, तो पहली बस्तियों के पास मोजज़ात थे लेकिन ईमान उन्होंने फिर भी नहीं लाया। कौमे समूद, कौमे हूद,
जो जो अल्लाह ताला से मुतालबा करते रहे, अल्लाह की बात पूरी करते रहे, लेकिन ईमान फिर भी नहीं लाए, तो अल्लाह कहते हैं कि हमें इस बात का पता है कि ये लोग ईमान नहीं लाएंगे, और जब ये ईमान नहीं लाएंगे तो फिर क्या होगा, अजाब आएगा। जब अजाब आएगा तो ये सफा हस्ती से मिट जाएंगे। तो अल्लाह नहीं चाहते थे कि मक्का में रहने वाले लोगों को सफा हस्ती से मिटाएं। क्यों? क्योंकि अल्लाह दीन का काम रुकना नहीं चाहते थे कि दीन का काम रुक जाए, क्योंकि जब सब खत्म हो जाएगा, अजाब आएगा, इज्तमाई अजाब, सब कुछ खत्म। अजाब जब भी आता है ऐसे ही होता है ना, नूह अलैहिस्सलाम की कौम की तरफ देखी, फिर नई कौम आती है, फिर नई गलतियां होती हैं। तो अल्लाह इस उम्मत को बढ़ाना चाहते थे कि ये आगे सिखाए, इसलिए तो इज्तमाई अजाब से हमें बचा के रखा गया। हालांकि हरकतें और आदतें और करतूतें सारी इस बनी इसराइल वाले हम सबकी हो चुकी हैं, फिर भी अल्लाह हमें मोहलत दे रहे हैं। कुछ तो लोग ऐसे होंगे जो इस्लाह का काम करेंगे, तो यही एक वजह है जिसकी वजह से निशानियां जो वो मांग रहे थे वो नहीं भेजी गई, क्योंकि तो उन्होंने इनकार ही करना था। वमा वआतीना समूदा, और दी हमने समूद को अन्ना पतंगी मुबसिरतन, वाज़े निशानी। मुबसिरा कहते हैं ऐसी निशानी को जो खुद भी वाज़े हो और रोशन हो, रोशन कर देने वाली हो। एक ऐसी निशानी थी कि जो जिसने नहीं भी तलब की थी ना ये निशानी, उसके लिए भी एक रोशनी थी कि अल्लाह की तरफ से एक मोजज़ा ऊँटनी। फ़ज़लमू बिहा, इन्होंने जुल्म किया उसके साथ। तबूह पापा रूहा, पढ़ते हैं ना, जब उन्होंने जुटलाया और उसकी कोंचे काट दी, हालांकि अल्लाह ने इस बात से मना किया था। फिर क्या हुआ, उन पर अजाब आया, चीख का, जलजले का, सारे कुफार हलाक हो गए। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला ने ऐसी कोई निशानी नहीं दी ताकि इस उम्मत के लिए ईमान लाने की मोहलत बाकी रखी जाए। ये अल्लाह की बहुत बड़ी नेमत है। अगर मौजूदा कुफार ईमान ना लाए तो उनकी औलाद में से तो लोग ईमान ला सकते हैं ना। आज के अगर लोग ईमान नहीं लाते, यानी नबी सल्लम के दौर के मुशरिकीन ईमान ना ला सके, लेकिन हो सकता है उनकी औलाद में से बहुत खैर निकले। तो ये एक नबी सल्लम की उम्मत पर ये एक इनाम किया गया कि उनको मोहलत दे दी गई। वमा नुरसिलु बिआयाति, और नहीं हम भेजते निशानियां इल्ला तख़वीफ़ा, मगर डराने के लिए। जब कोई नहीं डरता तो फिर उसको ऐसा डराया जाता है कि उसके बाद कोई चारा ही नहीं होता, कोई ऑप्शन ही नहीं होता अल्लाह से माफी मांगने का। वा इज़ कुलना लका, और जब कहा हमने लका आपको, किसको किसको कहा जा रहा है, लका आपको यानी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को। अब जब का आएगा ना, काफ पे जबर, का प्रोनाउन है, जैसे आप यू इस्तेमाल करते हैं। अब देखिए अरबी लैंग्वेज में और इंग्लिश ग्रामर में देखें कि इंग्लिश में आपको बात कितनी वाजे समझ नहीं आ सकती। अब सामने वाला यू जो है वो लड़की है या लड़का, आपको कैसे पता चलेगा जब आप इंग्लिश में कोई भी पढ़ते हैं, यू जहाँ पे यूज होता है, तो एक जुमला हो उसमें इस्तेमाल हो प्रोनाउन, तो आपको तो नहीं पता होगा कि ये यू आप मोनस के लिए कह रही है, मुजक्कर के लिए। अरबी जुबान के अंदर आपको पता चल जाता है। अच्छा बताइए, ये काफ के ऊपर जबर होते हैं किसके लिए इस्तेमाल होता है, मुजक्कर के लिए, और अगर काफ के नीचे जेर हो, ला का मतलब के लिए और का आप, और काफ के नीचे जेर हो होता है इसका भी मतलब आप है, लेकिन क्या होता है कि जो सामने वाला मुखातिब है ना वो मुअन्नस होगा। का मर्द के लिए, की औरत के लिए, ला की, जैसे मरियम अलैहिस्सलाम, अभी हम सूरत मरियम पढ़ेंगे उसमें हो सकता है इस तरह के प्रोनाउंस आए। तो मरियम अलैहिस्सलाम के लिए सूरह आल इमरान में हमने पढ़ा था लकी, काफ के नीचे ज़ेर हो तो मुअन्नस के लिए इस्तेमाल होगा। व इस कुलना, और जब कहा हमने लका आपको, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, इन्न बेशक रब्बका, आपके रब ने अहाता, घेर लिया है, बिन नासी, लोगों को, कि अल्लाह ताला ने सबको घेर लिया है, सर्कल कर लिया है, पूरे ग्लोब में अल्लाह ने पैक कर लिया है उनको। अहाता का मतलब होता है कि फिर वो बंदा बाहर नहीं निकल सकता,
उस अखाते से। तो अहाता मुख्तलिफ तरह का होता है, इल्म के लिहाज से अहाता, जिस्मानी लिहाज से, कुदरत के लिहाज से, और यहाँ मुराद इल्म और कुदरत के लिहाज से घेरना। दरअसल अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस आयत में तसल्ली दी जा रही है। और यहाँ पे क्यों कहा गया अहाता बिन्नास, कि आपके रब ने लोगों को घेर लिया है। क्यों घेर लिया? आपको पता है सूरत बनी इसराइल कब नाजिल हुई थी? जब मुखालफतें पीक पर थी, शदीद मुखालफतें, और कोई भी बात बताना नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दूसरों को बहुत मुश्किल था। अल्लाह ताला ने अप्रिशिएट करने के लिए मेराज की सैर करवाई नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को। ये उस वक्त की बात है कि जब आप ताइफ में गए थे और वापस लौट रहे थे, और ताइफ में हिजरत करके जब गए और जब वापसी आई तो बड़ी मुश्किल से आप एंटर हुए मक्का में। और फिर जब दावत की, दावा का काम शुरू किया और ये बताया कि मुझे ऐसे सैर करवाई गई है और एक रात के अंदर मस्जिद हराम से बैतुल मक़दस तक मैं पहुंच गया, तो लोग तो और आपके खिलाफ हो गए, मुखालफतें और बढ़ गई। कमज़ोर ईमान वाले तो अपना ईमान खो बैठे, यकीन ही नहीं कर रहे थे, और जो मजबूत ईमान वाले थे सिर्फ वो बचे। पता चल गया था कि किसका ईमान कमजोर है और किसका ईमान मजबूत है। आप समझे कि ये जो सूरत जब नाजिल हुई और उस वक्त जब अल्लाह के नबी सल्लम के हालात थे, बहुत ही बहुत सख्त हालात, टफ दौर चल रहा था, और उस दौर के अंदर एक लफ्ज भी किसी को बताना सिखाना मुश्किल। शेख अबी तालिब की घाटी का वाकया भी हम तो पढ़ते हैं ना, 3 साल तक वहां पे रहना और सब कुछ खत्म हो गया, पत्ते सूख के पत्तों के साथ अपना गुजारा कर रहे हैं, खाने को कुछ नहीं है, हलाक होने को, तजारत कोई नहीं उनके साथ कर रहा, सब ने उनके साथ पता तलकी कर दी, कोई उनके साथ बातचीत नहीं कर रहा, तो बहुत मुश्किल है एक दिन गुजारना, बहुत मुश्किल होता है 3 साल का अरसा, कैसे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गुजारा होगा। और फिर ताइफ का वाकया और इस तरह के बहुत से हालात, तो एक एक लफ्ज दावा का काम के लिए बोलना मुश्किल था, लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कर रहे थे। आज देखिए हम कितने सुकून से कुरान सीख रहे हैं, और सुकून है फिर भी नहीं उस तरह संजीदगी से सीख पाते। उस वक्त ये जो लफ्ज हम पढ़े, इन अल्फाज को बताना बहुत मुश्किल था, बहुत मुश्किल था। तो आप सल्लम को तसल्ली दी जा रही है, ऐ नबी अल्लाह ताला ने कुफार का अहाता कर लिया, अपना पूरा जोर लगाने के बावजूद ये मोहम्मद सल्लम को कोई नुकसान नहीं पहुंचा सकेंगे, ना आपकी दावत को फैलने से रोक सकते हैं। आप बेखतर और बेखौफ खतर होकर अपनी दावत पेश करें, इन लोगों की मुखालफतों की परवाह ना करें, ये आपका बाल तक बीका नहीं कर सकते, पुरसकून रहें, मुतमिन रहें, परेशान होने की जरूरत है, ठीक है। तो ये अल्लाह की तरफ से कुफार के खिलाफ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए तसल्ली। और फिर कहा वमा जअलना, और नहीं बनाया हमने अर्रुया, इस मंजर को, अल्लती, वो जो, अवैना का, दिखाया हमने आपको। रुया वैसे ख्वाब के लिए आते हैं, लेकिन आंखों से देखने वाली चीज के लिए भी इस्तेमाल होते हैं। इल्ला फितनतल लिन्नास, लोगों के लिए आजमाइश। अल्लाह कहती है कि जो मेराज का वाकया पेश आया वो लोगों के लिए आजमाइश थी। क्यों? क्योंकि ये एक ऐसी बात थी कि जिस पर यकीन ईमान वाले ही कर सकते थे। आज भी अगर आप किसी को ऐसी बात बताएं तो बहुत कम लोग यकीन करते हैं। ये ख्वाब नहीं था, रुया से कुछ लोग कहते हैं कि ये ख्वाब था, अगर ख्वाब होता तो कोई भी आपके साथ मुखालफत ना करता, सर यकीन कर लेते। ख्वाब पे तो कोई भी किस तरह भी ख्वाब आप किसी को सुनाने, कोई भी उसके ऊपर उंगली नहीं उठाता। एक मंजर था, आप फिजिकली तौर पर आप गए थे वहां पे, आपको सैर करवाई। तो अल्लाह कहते हैं ये लोगों के लिए एक आजमाइश थी कि देखते हैं भला कौन ईमान लाता है और कौन सच्चा है। वश्शजरतल
मलऊनता, और उस दरख्त को भी जो लानत किया गया। फिल कुरआनी, कुरान में एक दरख्त है जिस पर लानत भेजी गई है, वो कौन सा दरख्त है? जकून का। उसके बारे में कुरान में बयान किया गया, और उस पर भी लोगों ने उंगलियां उठानी शुरू की कि वो दरख्त जो है, अल्लाह ने बयान किया ना सूरत दुखान के अंदर कि वो दरख्त जहन्नम के अंदर उगेगा और जहन्नमियों की खुराक होगी। तो जो अबू जहल था, उसने मजाक उड़ाना शुरू कर दिया कि एक तरफ कहते हैं कि ये जो जहन्नम है इंसानों और पत्थर इसका ईंधन है, पत्थर भी उसमें फेंकेंगे तो जल जाएंगे, तो दरख्त कैसे इसमें उग सकता है? मजाक बनाते थे, मजाक उड़ाते थे इस तरह कह के। अल्लाह कहते हैं कि ये दोनों बातें ऐसी हैं जिसकी अक्ल इजाजत नहीं देती, लेकिन अल्लाह को ऑर्डर समझकर, गैब का इल्म समझकर इंसान लगेगी कि अल्लाह की तरफ से ये हुक्म अल्लाह ने हमें बताया, हम इस पर पूरा यकीन करते हैं कि ऐसा बिल्कुल होगा। और ऐसे वाकई ही मुमकिन है। आप आज के दौर में देखें, एक परिंदा है समंदर, वो आग में उसको फेंक दिया जाए वो जलता नहीं। अगर अल्लाह ने दुनिया के अंदर ऐसी मखलूकात पैदा की है कि जो आग के अंदर नहीं जलती, तो क्या ऐसा पॉसिबल नहीं है कि कोई दरख्त ऐसा हो जो जहन्नम की आग में उगता हो और वो ना जले, और वो जहन्नम की खुराक है? और सूरह दुखान के अंदर है कि वो जहन्नम की खुराक है, और उसके ऊपर जो उसका उसकी खोशे हैं ऐसे जैसे होंगी, जैसे उसकी शक्ल शैतान की खोपड़ी जैसे, यानी शैतान की जैसे इसकी शक्ल होगी। तो ये जहन्नियों को खुराक के तौर पर ये दरख्त सर्व किया जाएगा, उनको खिलाया जाएगा। सख्त आजमाइश अल्लाह ताला ने इस दरख्त को भी बनाया। तो ये दोनों बातें थी जिसपे वो यकीन नहीं करते थे, और ये दोनों बातें गैब से मुतल्लिक थी, इसलिए कहा कि ये दोनों बातें आजमाइश है। और अल्लाह कहते हैं क्यों हमने ऐसा किया? बनु खौफ, हम इन्हें डराते हैं, और ये लोग क्या कहते? फमा यजीदुहुम इल्ला तुगयानन कबीरा, लेकिन ये डरते नहीं, अपनी सरकशी में और बढ़ जाते हैं। इंशाल्लाह कल भी इसको डिस्कस करेंगे। वाखिरु दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। सुभानकल्लाहु व बिहमदिका, अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंत, अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।